हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका फिर से नसरूस कनक पर। आज हम इस वीडियो में हम लोग एक वायर्ड हेडसेट देखने वाले हैं जो आप लोगों के काम आ सकता है। आप लोग एक नया वायर्ड हेडसेट देख रहे हैं तो आप लोग सही जगह पर आए हैं। तो हम बोट बास हेड्स 110 का ही रिव्यू देखने वाले हैं। तो हम इस वीडियो में हम लोग इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे। उसके बाद हम लोग इसका फीचर्स देखेंगे और आखिर में आप लोगों को मैं अपना यूज़र एक्सपीरियंस आप लोगों को बताऊंगा और हम आप लोगों को मैं एक लाइव डेमो भी बताऊंगा इस हेडसेट के साथ। तो आप लोग वीडियो में बने रहे। अब जल्दी से हम चलते हैं वीडियो के अंदर। तो ये हमारा बोट बास हेड्स 110। तो आप देख सकते हैं ये वाइट कलर का है। तो आज हम इसी की अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए हम इसको अनबॉक्स करते हैं। तो इसका पैकिंग बहुत अच्छा खासा है इसकी, और इसका पैकिंग बहुत मजबूत है। तो मैं इस हेडसेट को मैं 1 साल यूज़ कर चुका हूँ। तो 1 साल के बाद आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि ये हेडसेट मुझे कैसे लगा है और आप लोगों को लेना चाहिए कि नहीं। तो मैंने यूज़ कर दिया है, इसलिए मैंने इस पैक को ओपन कर दिया है। लेकिन आप लोगों को अनबॉक्सिंग करने के लिए मैं फिर से पैक कर दिया है। तो अब हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और एक बार। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर एक बॉक्स है। बॉक्स देखने में तो सुंदर लग रहा है। तो इसको साइड पे रखते हैं और बॉक्स के अंदर आप लोगों को एक अच्छी खासी एक प्लास्टिक बॉक्स मिल जाएगी। उसमें आप लोगों का हेडसेट दिया हुआ है और इसके साथ एक पाउच दिया हुआ है। इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। ये एक नेट वाला पाउच है और इधर एक ऐसे कुछ दिया हुआ है। तो ये अच्छा है। तो इसको साइड पे रखते हैं और इधर बोट हेड वाली एक स्टिकर दिया हुआ है। आप चाहे तो इसको आप कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो इसको भी साइड पर रखते हैं और उसके बाद आप लोगों को एक ऐसी कुछ ब्रांडिंग मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारे IPL टीम्स ब्रांड को प्रमोट कर रहे हैं और इसमें आप लोगों को बहुत सारी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगी, जैसे कि हेडफोन, ईयरफोन, ब्लूटूथ स्पीकर, और बहुत सारे एक्टर्स भी इसको प्रमोट कर रहे हैं। तो फिलहाल इसे भी साइड पर रखते हैं और उसके बाद आप लोगों को एक वारंटी कार्ड मिल जाएगी। तो आप लोगों को देख सकते हैं कि इसकी वारंटी 1 साल की है। तो इसको भी साइड पे रखते हैं और इसके अंदर और ईयरबड्स हैं। तो इसके स्पेयर ईयरबड्स 4 आते हैं। तो डिफरेंट साइजेस के होते हैं। जो भी आपका साइज है तो आप लोग इसमें डाल के सेट कर सकते हैं। तो इसको भी साइड पे रखते हैं और उसके बाद आप लोगों को मेन ईयरफोन देखने को मिलेगा। तो इसको हटाते हैं इसके अंदर से। तो ये मेन ईयरफोन है। तो ये वाइट कलर वाला है। आप लोगों को 3 कलर मिल जाएंगे, एक वाइट और एक ब्लैक और एक रेड कलर वाला ईयरफोन आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये थी अनबॉक्सिंग इस प्रोडक्ट की। तो हमने इसकी अनबॉक्सिंग देख ली है। अब हम इसकी फीचर्स की तरफ बढ़ते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये वाइट कलर ईयरफोन मेरे पास है और इसकी लेंथ आप लोग देखें तो इसकी लेंथ आप लोगों को 1.2 मीटर मिल जाएगी। काफ़ी अच्छी लेंथ है एक वाइड हेडसेट के लिए। और इसकी विड्थ आप देखें तो इसमें 60 mm
विथ आपको मिल जाएगी। और इसकी हाइट 18 mm है इसकी हाइट। और इसका वेट आप लोगों को बहुत कम वेट है, लाइट वेट है, 36.4 ग्राम ही है इसका वेट। इसका हेडफोन ड्राइवर आप लोगों को 10 mm हेडफोन ड्राइवर मिल जाएगा। और इसका 3.5 mm जैक आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोग लैपटॉप में, टैबलेट में और आप लोगों को मोबाइल में इजीली कनेक्ट कर सकते हैं इससे। तो इसकी डिज़ाइन पर आप देखें तो इसकी डिज़ाइन आप लोग देख लीजिए, आप लोगों को दिख रहा होगा। मुझे ऐसा लगता है कि इसकी डिज़ाइन कुछ हॉक आई जैसी है, देखने में शानदार है, खूबसूरत है ये इसकी डिज़ाइन। और आप लोग इसकी इस वाले पार्ट में देखें तो इसमें आप लोगों को बोट वाली ब्रांडिंग मिल जाएगी। और इसमें एक ऑन ऑफ बटन मिल जाएगा, यानी कि प्ले पास। तो ये बात है इसमें। और इसमें आप लोगों को बिल्ट इन माइक मिल जाएगी, जो कि आप देख सकते हैं इधर। तो एक बढ़िया है, लेकिन ये कमी मुझे महसूस हुई कि इसमें वॉल्यूम बटन नहीं है। लेकिन इस प्राइस रेंज पे ये एक ठीक ठाक ही है इसमें, जो भी फीचर्स दिया है बोट ने। तो इसकी वारंटी पर आया तो इसमें आप लोगों को, जैसे मैंने अनबॉक्सिंग करते वक्त बताया कि इसकी वारंटी 1 ईयर डोमेस्टिक वारंटी है। और वारंटी में जो नहीं कवर होता है वो है इसकी, अगर ये प्रोडक्ट डैमेज हुआ तो ये वारंटी में कवर नहीं होगा। और इसमें कुछ पानी जाके इसमें कुछ डैमेज हुआ तो वो भी आप लोगों को वारंटी में नहीं कवर नहीं होगा। तो यही थी इसकी फीचर्स। अब हम बढ़ते हैं मेरी यूज़र एक्सपीरियंस, जो मैंने 1 साल इस पे यूज़ किया था। और मैं आप लोगों को इसका एक्सपीरियंस के बारे में शेयर करता हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं उसकी तरफ पे। तो जैसे मैंने कहा कि फीचर्स देखने के टाइम पे इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी है। आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ईयरफोन्स में, ईयर सेट में, जो भी आप बोल सकते हैं, उसमें इधर 6 महीने और 1 साल के बाद इधर कुछ कट्स देखने को मिल जाता है, क्योंकि आप लोग इसको बेंड करके रखते हैं ना। तो उस टाइम पे बहुत सारे ईयरफोन्स में, चीप ईयरफोन्स में आप लोगों को बेंड्स देखने को मिल जाएंगे, इधर कट्स, बेंड्स दो भी देखने को मिल जाएंगे। लेकिन ये ईयरफोन में मुझे अभी तक कुछ ऐसे इश्यूज देखने को नहीं मिले हैं अभी तक। ये देखे आप लोग तो बिल्कुल नया जैसा ही लग रहा है, तो ये एक अच्छी बात है इसमें। और इसमें आप देखें तो इधर भी कुछ डैमेज आने की चांसेस होते हैं, क्योंकि इसका वायर थिन है। लेकिन मैं लेते वक्त सोचा कि इसमें डैमेज आने की चांसेस हैं, क्योंकि इसका वायर तो थिन है, लेकिन इस पर कोई डैमेज ही नहीं आए थे। तो एक बढ़िया चीज़ है। और इधर भी आप लोगों को डैमेज आने की चांसेस होते हैं, लेकिन इसमें भी कोई डैमेज ही नहीं आया। तो ये एक अच्छी बात है इस ईयरफोन में, कि इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, मुझे बहुत अच्छी देखने को मिली। और इसमें आप लोगों को 3 कलर मिल जाएंगे, वो एक बढ़िया बात है कि आप लोगों के फ़ोन के हिसाब से आप लोग कलर ले सकते हैं। अगर आप लोगों का ब्लैक फ़ोन है तो ब्लैक कलर ले सकते हैं, वाइट फ़ोन है तो वाइट कलर ले सकते हैं। जैसे कि मेरा फ़ोन वाइट कलर है, इसलिए मैंने वाइट कलर परचेज़ की थी। और आप लोगों का दूसरा कुछ कलर है तो उस रेड कलर ले सकते हैं आप लोग। तो चलिए आप लोगों को मैं कुछ लाइव डेमो दिखाऊंगा, कुछ म्यूज़िक प्ले करके दिखाऊंगा, इसमें कैसे मैं फील कर रहा हूँ आप लोगों को वो बताऊंगा। तो बढ़ते हैं लाइव डेमो के तरफ। तो अब हम साउंड मैं आप लोगों को रिकॉर्ड करके आप लोगों को इस ईयरफोन से मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। तो चलिए बढ़ते हैं। तो आपने सुना होगा कि कैसा इसका साउंड है इस ईयरफोन से। तो आप लोगों को अच्छा आया होगा साउंड, उम्मीद करता हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग देखी थी और हम लोगों का फीचर्स देखा था इस ईयरफोन में। और मैं आप लोगों को मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया था। और आखिरी में आप लोगों को मैं इस ईयरफोन से आप लोगों को म्यूज़िक भी सुना के बताया था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा होगा। अगर आप लोगों को पसंद आया तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और कमेंट करके पसंद आया कि आप लोग
इस ईयरफ़ोन को लेना चाहते कि नहीं। और मैंने बियर्ड ट्रिमर की एक वीडियो की थी। वो एक फ़िलिप्स ट्रिमर PT23231/15 ट्रिमर है, उसकी मैंने रिव्यू की थी। आप लोगों को मैं आई बटन में आप लोगों को लिंक दे दूँगा, आप लोग उधर जाके देख सकते हैं, या तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में भी चेक करके देख सकते हैं, वहाँ भी मैंने लिंक दिया हुआ है। तो अगर आप लोग ये ईयरफ़ोन लेना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करके बताइए। तो आप लोगों को मैं ये ईयरफ़ोन का मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके आप लोग परचेज़ कर लेना, आप लोगों को लेना चाह रहे हैं तो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और आगे और भी वीडियोस बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलेगी। तो मिलता हूँ मैं आप लोगों को अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहे। टाटा बाय बाय, सी यू।